ये खूबसूरत बारहसिंगा जब बॉर्डर क्रॉस कर रहा होता है तो बेचारे के सिंग जाली में फंस जाते हैं, जिसकी वजह से इसको काफी चोट लगती है। कुछ महान फैमिली के लोग जल्दी से वहां इसकी मदद को पहुंच जाते हैं, जल्दी से इसको वहां से निकालकर आजाद कर देते हैं। लेकिन अफसोस इस बारहसिंगे का एक सिंग टूट जाता है और कुछ दिनों बाद जंगल में दूसरा भी टूट जाता है और अगले ही दिन ये बारहसिंगा इस फैमिली के पास पहुंच जाता है, मानो जैसे ये शुक्रिया अदा करने आया हो। जब वो फैमिली से देखती है फौरन से इसे कुछ खाने के लिए देती है और अगले ही दिन ये अपने बच्चे को भी साथ ले आता है, क्योंकि इसका रिश्ता इस फैमिली के साथ काफी मजबूत हो गया था। और अब ये रोज आता है, रोज इसको मजे मजे की डाइट मिलती है। अगले ही दिन कुछ अजीब होता है, जब ये बारहसिंगा आता है पहले छुप कर देखता है, जब वो फैमिली बाहर निकलती है जंगल के सारे दोस्तों को अपने साथ ले आता है।